ये है दुनिया का सबसे भुक्कड़ जानवर जो भूख लगने पर मेंढक, मछली, बतख, कछुआ, कबूतर, कुत्ता, बिल्ली, भालू, गधा, कंगारू, यहाँ तक कि एक इंसान को भी खा जाए अगर इसका बस चले तो। दरअसल ये है पेलिकन, जिनकी चोंच के नीचे एक थैली होती है जिसे तो ये आमतौर पर मछलियाँ ही पकड़ कर खाते हैं, लेकिन ज्यादातर ना खाने वाले चीजों पे भी भुक्कड़ की तरह मुंह मारते रहते हैं। दरअसल इस प्रजाति के खून के अंदर एक अलग तरह की खुजली है कि इन्हें सब कुछ खाना है, फिर चाहे उसका अंजाम मौत ही क्यों ना हो। जैसे कि एक भालू के बच्चे को खाने की कोशिश करता है, जबकि इसे पता है कि ये बच्चा इसकी अच्छे तरीके से फाड़ के रख सकता है, लेकिन ये फिर भी नहीं मानेगा। लेकिन ये अपने से बड़ा जीव को भी खाने की फिर से कोशिश करेगा। लेकिन हद तो तब होगी जिसने अपना बड़ा सा मुंह खोला एक जिराफ को खाने के लिए। फटाक से इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लो।